ये दोस्तों अब मैंने लगा दिया सारा ये अब यहाँ पे ये फूलेगा, इसको फूल के ये फिलिंग हो जाएगी। उसके बाद मैं इसको इसकी रेग मार से जब ये खुशक होगा रेग मार से फिर इसकी मैं रगड़ाई करके सेटिंग कर दूंगा। उसके बाद इसके ऊपर रेगजीन लगाऊंगा, वो भी मैं खुद ही लगाऊंगा। ये मैं अलग-अलग वीडियो बनाना चाह रहा था मगर मैं मेरे ख्याल में एक ही गो में गाड़ियों की वीडियो बन जाए सारे कामों की तो ज़्यादा बेहतर है। ये अब मैं लगा के छोड़ दूंगा। सुबह हम देखेंगे इसको ये क्या रिज़ल्ट देता है, तो उसके बाद फिर हम इसको वो करेंगे, वर्किंग करेंगे इसकी सफाई की। इसको यहाँ पे थोड़ा सा और लगाता हूँ, इस जगह पे यहाँ पे बैठा हुआ है। तो इसको कल हम फिर इंशाल्लाह देखेंगे क्या करता है। वीडियो में बने रहें। थैंक यू।